अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक होंगे। आज मुझे जल्दी उठना पड़ा क्योंकि आज मेरी बाइक की सर्विस का दिन है, तो इसीलिए आगे से ये तकरीबन 500 मीटर ज़्यादा चल पड़ी है, तो फिर फ़ाइन भी आता है। इसीलिए ना बस जल्दी उठना पड़ा क्योंकि हम जाएंगे अभी बाइक का सर्विस कराने के लिए। तो आज हम आपको गैराज का टूर कराएंगे। भाई और भाई ये मैं रात का मोटरसाइकिल जमा करवा के हम उसका काम भी नहीं किया। तो रात का मोटरसाइकिल जमा करवा के हम उसका काम भी नहीं किया है। तो अभी हम बुकिंग करवाएंगे, दिखाते हैं। ये है बुकिंग का हो रही, आपको नज़र नहीं आएगा क्योंकि बाइक दूर बहुत है। मैं रात 1 बजे का बाइक देख गया होती है, तो आपको बुकिंग होती है, मैं आपको मिलता हूँ। उसका अगली ये है हमारा गैराज, इधर वॉशिंग होगा। ये अभी हमारा गाड़ी जाएगा तो हम आपको दिखाएंगे। सर्विस स्टेशन के बाद बाइक सर्विस करवा के मैं ड्यूटी पे चले गया, और ड्यूटी पे जाने से पहले मैंने सोचा नाश्ता कर लिया जाए, और नाश्ता करने के लिए मैं चले गया मियाँ जी के होटल। तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। अभी हम आए हैं मियाँ जी रेस्टोरेंट पे। अभी हम नाश्ता करेंगे मियाँ जी रेस्टोरेंट पे। फाइनली हमारे वेट करने के बाद हमारी दाल आ गई है। ये दाल में मक्खन भी है भाई, मक्खन और साथ में चपाती। अभी हम खाकर आपसे मिलते हैं। गुड बाय। खाना खाने के बाद फिर मैं ड्यूटी पे चला गया क्योंकि मुझे ऑर्डर आया था, और मुझे एक जगह से दूसरी जगह जाना था जो कि काफ़ी दूर थी, तो मैं इसलिए टाइम से निकल गया। और जो मुझे ऑर्डर आया था वो मुझे काफ़ी दूर देना था, और उसके प्रिपेयरिंग में बहुत टाइम लगने वाला था। अभी हम ऑर्डर लेके टाउन स्क्वायर आए थे, तो अभी ये टाउन स्क्वायर है। और टाउन स्क्वायर का वेदर दिखाता हूँ। इधर भी अच्छी कॉमोडिटी है। ये मेरा अक्स नज़र आ रहा है आपको। ऑर्डर अभी हमें 5 गाइस का ऑर्डर आया। ये 5 गाइस इसका ऑर्डर आया। पहले मैंने कहा आपको इधर का व्यू दिखा दूँ। यहाँ मैं ऑर्डर देने आया था बिल्डिंग में सबसे ऊपर फ्लोर पे, और ये आप देख सकते हैं यहाँ से कितना प्यारा लग रहा है। आज मेरी ड्यूटी खत्म हो चुकी थी, तो